तो क्या बना है। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने पत्ता गोभी लिया, उसे बारीक टुकड़ों में कट कर लिया। अब थोड़ा प्याज लेंगे, साथ में एक कच्चे आलू की कतरन ले ली, अदरक डाल दी, मिर्च डाली, धनिया पाउडर डाल दिया, थोड़ा हल्दी मिर्च, फिर डालेंगे थोड़ा चाट मसाला, जीरा और कर अच्छे से मैश कर दिया। आधा कप बेसन डालेंगे, उसका आधा कप चावल का आटा डालेंगे, हल्दी नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्सचर बना लेंगे बिना पानी डाले। अब इस मिश्रण को किसी भी सेब में बना लेंगे और अलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। और ये बन गए हमारे डिफरेंट तरीके से स्टाइल के गोभी पकौड़े। आज से पहले कभी ना खाए होंगे, बनाए होंगे तो प्लीज बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी